यार देखो, लोग सोचते हैं कि पेरेंट्स ओल्ड हो जाएंगे तो उनके साथ रहेंगे, अच्छा समय व्यतीत करेंगे, उनकी सेवा करेंगे। मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि उनसे छपरी रील्स बनवाते हैं। एक रील तो देखिए। Дикая львица, ты моя царица, сопнуль Мариванна, меня зачаровала. Дикая. हाँ ये कर लो पहले। भाई कसम से उन ओल्ड अंकल का फेस ऐसा बना हुआ है जैसे सुबह पॉटी नहीं आती तब फेस बनाते हैं ना। अब आप में से कई लोग खाना खा रहे हो यार, पर यार अजीब तो लगता ही है। और इनको देख के तो बस यही लग रहा है। बवासीर एक आम समस्या है। इसके लिए वैद्य ऋषि का अर्शकल्प एक सेफ और क्लिनिकली टेस्टेड आयुर्वेद। हाँ भाई, कैसी लगी?